हेलो गाइस, शोभास किचन चैनल में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों को ग्रॉसरी की बताऊँगी कि ग्रॉसरी किस दिन लानी चाहिए अपने घर में। वैसे तो हर चीज़ का एक घर में लाने का डिसाइडेड एक डे होता है, एक दिन होता है। उसी दिन हमने अपने घर की ग्रॉसरी भरनी चाहिए, उसी दिन के हिसाब से लाना चाहिए, ऐसा बोलते हैं। क्योंकि जिस दिन जो चीज़ लाते हैं उस दिन वो हमको शुभ लगती है। बट अभी भागदौड़ की ज़िंदगी में हर किसी के पास टाइम नहीं है। छुट्टी का एक दिन मिलता है तो हर कोई छुट्टी के दिन ही निपटा लेता है अपने सारे काम। फिर भी मुझे लगता है कि मैं आप लोगों के साथ वो डिटेल शेयर करूं कि किस दिन क्या लाना चाहिए। तो अभी मैं आप लोगों को बताऊंगी कि राशन जिस दिन हम लाते हैं, तो सोमवार के दिन अगर हम पहले दिन राशन लाते हैं तो सोमवार के दिन हमने सफ़ेद वस्तुओं को खरीदना चाहिए, जैसे कि चावल, दूध, सफ़ेद मिठाई, पनीर, नारियल, जो डेसिकेटेड नारियल आता है, और बहुत बड़ा एक सूखा वाला नारियल भी आता है, वो भी हम खरीद सकते हैं। मंगलवार के दिन हमने गुड़ खरीदना चाहिए, क्योंकि मंगल का दिन रहता है और मंगल भूमि को रिप्रेजेंट करता है। वो लाल ग्रह है, तो उस दिन लाल चीज़ें लाते हैं। माचिस, जैसे माचिस में आग होती है, माचिस की तीली हमको लगती है भगवान की पूजा पाठ के लिए या और किसी चीज़ों के लिए, उसका यूज़ तो होता ही है। धूप बत्ती भगवान के लिए हम लाते हैं। लाल मसूर की दाल, लाल राजमा, मटकी, ये हम सब मंगलवार के दिन लाएंगे। बुधवार के दिन हमने इलायची, हरी सब्जियाँ, जितनी भी हरी सब्जियाँ मार्केट में मिलती है उस दिन हमने हरी सब्जियाँ लाना है, परचेस करना है। बाद में हरी मूंग की दाल, लौंग, हींग, अचार, पापड़, ऐसी चीज़ें हम मंगलवार के दिन खरीदेंगे। गुरुवार के दिन हमने चना दाल, हल्दी, जीरा, कपूर, साबुत चना दाल, जायफल, जायपत्री, मसाले का पूरा सामान खरीदना चाहिए। मिर्ची पाउडर, साबुत लाल मिर्च भी खरीदे। साबुत लाल मिर्च हमको सब्जी में तड़का लगाने के लिए तो लगती है, तो वो भी हम गुरुवार के दिन खरीद सकते हैं। शुक्रवार के दिन हमने घी से बने पदार्थ, शक्कर से बनी चीज़ें, और बेकरी से जो हम चीज़ें लाते हैं, जो बेकरी की चीज़ें, केक वगैरह लगती है हमको, या पिज़्ज़ा का बेस लगता है, वो भी हम शुक्रवार के दिन ला सकते हैं। पिसा हुआ आटा, चावल का आटा भी पिसा हुआ इस दिन ला सकते हैं। दही, परफ्यूम, और नहाने का सोप, कपड़ों को जो हम धोने का सोप यूज़ करते हैं वो, डिटर्जेंट, वॉशिंग मशीन डिटर्जेंट, टूथपेस्ट इत्यादि हम शुक्रवार के दिन खरीद सकते हैं। शुक्रवार के दिन हम कुकिंग ऑयल भी खरीद सकते हैं, क्योंकि शनिवार के दिन किसी भी प्रकार का ऑयल खरीदना वर्ज्य माना जाता है। ठीक है, तो आप शुक्रवार के दिन कुकिंग ऑयल, घी वगैरह खरीद सकते हैं। बाकी तो मैंने चीज़ें आपको बताई है। अब रहा शनिवार के दिन हमने ज़्यादातर ग्रॉसरी लानी ही नहीं चाहिए। इस दिन कोई भी ग्रॉसरी खरीदता नहीं है, मगर इस दिन घर की सजावट के लिए आप हरे पेड़ पौधे खरीद सकते हैं, प्लास्टिक के नहीं। फ्लैट में आजकल हर कोई रहता है, पेड़ पौधे लगाने के लिए जगह नहीं है, ये मैं मानती हूँ। बट फिर भी अगर आपको लेना ही है शनिवार के दिन, तो इन ग्रॉसरी में आपको दिखा रही हूँ, इनमें से कोई भी चीज़ आप परचेस नहीं करोगे घर में। सिर्फ आप शनिवार के दिन हरे छोटे छोटे पेड़ पौधे घर के लिए खरीद सकते हो। और प्लास्टिक का भी कोई सामान शनिवार के दिन ना खरीदे। लोहा तो बिल्कुल भी खरीदना ही नहीं चाहिए, ये तो आपको पता ही होगा। अब रहा संडे का दिन, यानी रविवार के दिन आपने गेहूँ, तुअर की दाल, कुकिंग ऑयल, पूजा से रिलेटेड कुमकुम, गुलाल, सिंदूर, दिए के लिए सफ़ेद बाती, बिस्किट, चॉकलेट, बच्चों के लिए जो चॉकलेट्स लगते हैं वैरायटिकल, आप वो भी खरीद सकते हैं। ड्राई फ्रूट जैसी चीज़ें आप खरीद सकते हैं। आज मैंने आपको ग्रॉसरी कैसे और किस दिन क्या क्या खरीदना चाहिए ये मैंने बताया। बट आजकल हर कोई बिज़ी हो चुका है, इतना टाइम नहीं है कि हर किसी के पास, कि हफ्तों में 7 दिन रहते हैं, तो 7 दिन में से क्या होता है, जब भी हम मार्केट जाते हैं किसी काम के लिए तो हाथों हाथ एक आध दो सामान तो खरीद ही लेते हैं, मगर उस दिन हम डे नहीं देखते हैं कि किस दिन हमने क्या खरीदना चाहिए। मगर फिर भी अगर आप लोग कहेंगे कि मैम अभी ये ज़माने में कौन देखेगा, आपने क्या वीडियो बनाया है, बट देखिए, वीडियो मैंने ज़रूर बनाया है, आप लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए बनाया है कि आप लोगों को पता होना चाहिए किस दिन क्या सामान खरीदना चाहते हैं हम या खरीदना चाहिए। पहले के लोग ये सब दिन देख के सामान लाते थे घर में, तभी जाके घर में बरकत रहती थी। आजकल क्या हो चुका है, जब जिसको टाइम मिला थैला उठा के चल दिए मार्केट, फिर मॉल में घुस जाते हैं या किसी शॉप में घुस जाते हैं, जब जो सामान लगे लेके आते हैं।
फिर वो जो सामान लाया हुआ रहता है वो मंथ के पहले ही ख़त्म हो जाता है। क्यों ख़त्म हो जाता है? उस सामान में बरकत नहीं रहती हमारे घर में। वो इसी वजह से नहीं रहती क्योंकि हम किसी भी दिन का कोई माने महत्व नहीं जानते हैं, किसी भी चीज़ को उस दिन लाने का बिल्कुल महत्व नहीं जानती, इसलिए उस चीज़ में कोई बरकत नाम की चीज़ नहीं रहती है। इसलिए ये वीडियो बनाने का एक मीनिंग है और वह मुझे लगा वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ पूरा डिटेल में। मगर फिर भी ये मैंने जो ग्रॉसरी लाई है, आज का फ्राइडे है, सो मुझे आज फ्राइडे को ये सारा सामान लाना था क्योंकि मुझे भी टाइम नहीं मिलता है। जैसे आप लोगों को भी अगर टाइम नहीं मिलता होगा तो आप लोगों ने क्या करने का, जो जो दिन मैंने बोला है लाने का, उस दिन अगर आप नहीं परचेस कर पाए इन सब चीज़ों को तो आपने एक ही काम करने का है। आपने शुक्रवार के दिन किसी भी मॉल चले जाइए, डी मार्ट चले जाइए, रिलायंस मॉल चले जाइए या किसी भी शॉप में चले जाइए, ठीक है। तो वहाँ से ये जितना भी आपको ग्रॉसरी का सामान दिख रहा है ये सारा सामान आप परचेस करके घर चले आइए, क्योंकि फ्राइडे का ये दिन ऐसा रहता है कि जिस दिन हम पूरा ख़रीदारी का सामान कर सकते हैं। फ्राइडे का और भी कुछ डिटेल रहेगा, वह मैं आपके साथ डिटेल में दूसरे वीडियो में शेयर करूँगी। अभी अगर मैं आपको फ्राइडे का और कुछ बताऊँगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो अगर आप हफ्तों के 7 दिन एक एक चीज़ नहीं ला सकते तो फ्राइडे के दिन ये पूरा सामान आप परचेस कर सकते हो, मगर बाकी के दिनों में परचेस नहीं करना चाहिए। इतना तो भी ध्यान रखा कीजिए, जैसे मैंने किया है, मुझे बाकी के दिनों में टाइम नहीं मिला तो मैं फ्राइडे के दिन तो पूरा सामान लेके आती हूँ क्योंकि फ्राइडे के दिन सबसे अच्छा डे रहता है, ठीक है। तो मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। थैंक यू गाइस, बाय।